नागपूर जिल्ह्यातल्या सावनेर पंचायत समितीचे युवा उपसभापती राहुल तिवारी हे सतत सावनेर पंचायत समिती अंतर्गत ग्रामीण भागामध्ये भेटी देऊन शाळा आरोग्य केंद्र व अंगणवाडी इत्यादींची पाहणी करीत आहेत सुरुवातीच्या काळामध्ये त्यांच्या अचानक भेटी दरम्यान काही शाळांमध्ये शिक्षकांची अनुपस्थिती आरोग्य केंद्रे ग्रामपंचायती अंगणवाड्यांमधील कर्मचारी कर्तव्यावर नसल्याच्या गैरहजर आढळून आलेल्या शाळा व इतर संस्थांवरती योग्य ती कार्यवाहीची प्रक्रिया सुरू आहे या आकस्मिक दौऱ्याचा वचक आता कर्मचाऱ्यांना पडू लागला आहे उपसभापती कधी येणार याबाबत कर्मचाऱ्यांमध्ये भीतीचे वातावरण आहे त्यामुळे सर्वच स्वराज्य संस्थांमधील उपस्थिती सुधारली आहे इतर अनियमितता सुद्धा आता हळूहळू आपल्या मार्गाने लागताना दिसत आहेत सत्तावीस जुलै रोजी यावेळी उपसभापती राहुल तिवारी यांनी आमच्या प्रतिनिधीशी बोलताना सांगितलं की गेल्या महिनाभरापासून आपल्या अचानक दौऱ्यामध्ये समोर येणाऱ्या समस्या व त्यावरील उपायांवरती आपलं वचक राहणार असल्याची माहिती त्यांनी दिली आहे ग्रामीण भागातील जागरूक आणि सामाजिक कार्यकर्ते व पंचायत समिती सावनेरचे उपसभापती राहुल तिवारी यांनी सर्व ग्रामस्थांना विनंती केलेली आहे की डोळ्यांच्या साथीचे आजार दिसताच आपल्या गावाजवळील आरोग्य केंद्रामध्ये पोहोचून डोळ्यांशी संबंध संबंधित या विषाणूजन्य आजारावरती उपचार करून घ्यावेत तसेच ग्रामीण भागामध्ये शालेय शिक्षण आरोग्य पिण्याचे पाणी रस्ते यासारख्या समस्यांसाठी त्यांच्याशी संपर्क साधण्याची विनंती त्यांनी गावकऱ्यांना केली आहे जैसे काम सरकारी है सरकारी कर्मचारी है उनका नैतिक दायित्व है कि बच्चों को अच्छा एजुकेशन देना सेविका है तो बच्चों को अच्छे से उनको केयर करना वैसा तो ये अपना कोशिश मेरा कोशिश यही है कि जो उनकी ड्यूटी है वो तो सही तरीके तो से करें यदि बीमार है छुट्टी पे है बिल्कुल तो नहीं है क्योंकि तो जो चीज़ें अनियमितता दिख रही थी वो तो सुधार करना अपना एक जो हम लोग को सामने दायित्व तो दिया है उसको निभाने की अपनी कोशिश कर रहे हैं तो आपका एक राउंड हो चुका है दूसरा राउंड में फिर से चल रहा है तो इसमें कुछ सुधार देखा जा रहा है अगर तीसरा राउंड था मेरा अच्छा और राउंड कैसा है राउंड नहीं हो सकता है क्योंकि हमारी दायित्व हमारा काम है जैसे समिति में आकर के बैठना ही मेरा काम नहीं मेरा काम जो है हमारे कल कोई जादू की छड़ी नहीं कि मैं रात तो रात किसी चीज़ को सुधार कर दे लेकिन हमारे प्रयास से हमारे ग्रामीण भाग के बच्चे जो हैं लेकिन तो उनमें अच्छी चीज़ें आती हैं और सामने उठ के आते हैं या उनकी जो प्रतिभा है उसको निखार आता तो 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 है तो काम करना चाहिए मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूँ एक सिल्लोरी करके गाँव है सिल्लोरी गाँव में दौरे में मैंने एक चीज़ देखा एक चौथी क्लास का बच्चा उसको मैंने एक मैथ का सम दिया एक बच्ची को दिया बच्ची ने नहीं कर पाई लेकिन बच्चे ने जिस तरीके से उसको सॉल्व किया और सॉल्व करने के बाद मैंने पहली बार देखा कि चौथी क्लास के बच्चे को थर्टी का टेबल याद है उसके लिए मैंने वहाँ के माननीय सरपंच को भी चीज़ को बोला कि आप आर्थिक मदद हो या जिस तरीके की मदद हो बच्चों, अच्छा बच्चों को करना चाहिए क्योंकि ऐसे देखा अच्छा आई अधिकारी आई अधिकारी बनता है हमारे लिए गौरव की बात हो ऐसे बच्चों को मदद करना हमारा नैतिक निकॉबदारी रुधवार तो के लिए हमारी मासिक मीटिंग थी जिसमें जो हमारे तालुका के स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी उनसे इस बारे में जानकारी लिया कि बहुत सारे सब सेंटर में दवाइयाँ नहीं है उनके पत्नी के अनुसार सब सेंटर हमारे यहाँ जो है उनको छोड़ दिया जाए तो जो हमारे यहाँ पी एस सी है पी एस सी पाँच पी एस सी है केड़वल बड़ेगाँव खापा पाटन सौंगी और अपना चिचोली ये पाचों जगह पर दवाइयाँ उपलब्ध हैं और जिस यदि कमतरता उसकी है उसके माननीय उपाध्यक्ष मैडम कुलदत्ता राउल से कल बात की अभी आपके सामने भी मैं थोड़ी सारे पहले पीछे जो है हमारे अधिकारी उनसे बात कि हर जगह सेंटर पर दवाई रहे क्योंकि बहुत सारे गरीब लोग हैं जो दवाइयाँ बाहर से नहीं खरीद सकते और आंखों का एडमिशन खासकर बच्चों में जाता है और बच्चों का भविष्य बड़ा है उनकी आंखें भी खराब हों किसी कारण से तो उनका भविष्य अंधेरा हो जाएगा अंधकार हो जाएगा इसलिए अपनी कोशिश में उनको सही समय पर सही दवाई मिल जाए पीयूष झिजुवाड़िया विदर्भ न्यूज सावनेर